हेलो दोस्तों, मैं हूँ हासिम राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ देख पा रहे हैं टीवीएस इंटोर है दोस्तों, BS कलर वर्जन है। और ये गाड़ी में साउंड का प्रॉब्लम हो गया, मतलब इंजन में साउंड आ गया है। ये बंदा काफ़ी परेशान है, गाड़ी नहीं है। दिखा दे यहाँ पर कितना चला हुआ है। इस तरह चाबी को ऑन करेंगे और यहाँ पर दिखा दे आपको, यहाँ पर टोटल जो चला हुआ है गाड़ी 2614 किलोमीटर। और इतना कम चलने के बाद इस तरह से कंडीशन हो गया है। ये कस्टमर काफ़ी परेशान है, क्योंकि मैकेनिक ने बोल दिया इंजन के अंदर आवाज़ है। और दोस्तों यहाँ पर चेक करेंगे, चाबी हमारा ऑन है। यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में यहाँ साउंड सुना दे आपको। साउंड सुनने में आ रहा होगा, काफ़ी तगड़ा आवाज़ सुन पा रहे हैं। जैसे टोटल को कहते हैं और ज़्यादा साउंड करता है। इस तरह से आवाज़ हो गया गाड़ी के अंदर। चलिए गाड़ी को ऑफ कर देते हैं यहाँ पर। तो दोस्तों इस तरह कंडीशन है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका सीट को ओपन करेंगे और इसका टाइमिंग चेन को जो है देखेंगे हमारा टेंशनर सही है या नहीं है, क्योंकि इतना जल्दी गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम नहीं आता है। तो चलिए सीट को ओपन करने के लिए यहाँ पर चाबी निकाल लेते हैं और इस जगह पे इधर यहाँ पर जो लॉक है इसमें से सीट ओपन कर लेते हैं इस तरह से। और चलिए यहाँ पर दिखा दें आपको, ये हमारा 10 नंबर बोल्ट है। ये सारा कुछ ओपन कर लेते हैं। सीट को बाहर ले लेते हैं दोस्तों, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। तो यहाँ पर जो सीट को ओपन कर लेते हैं, सीट को बाहर लेने के बाद आगे का आपको बताते हैं। दोस्तों यहाँ पर सीट को ओपन कर चुके हैं और यहाँ पर गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। बाहर से ही चेक करेंगे कि प्रॉब्लम एक्चुअली है कहाँ से। चलिए चाबी को वापस ऑन किए, यहाँ पर गाड़ी को यहाँ पर स्टार्ट मारेंगे। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है। साउंड आप यहाँ पर सुन पा रहे हैं, किस तरह से साउंड कर रहा है। इसको चेक करने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, नॉर्मली है जो यहाँ पर रबड़ हमारा लगा हुआ है टेंशनर का, इस रबड़ को जो है बाहर ले लेंगे। यहाँ पर दिखा दें, इस तरह से इस रबड़ को निकाल लिए, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। इसके बाद हम क्या करेंगे, स्क्रू ड्राइवर की मदद से यहाँ पर साउंड सुनने में आ रहा होगा। इस तरह से स्क्रू ड्राइवर को डालेंगे अंदर और यहाँ पर दिखा दें आपको, देख पा रहे हैं इसका आवाज़ जो है सोल्व हो चुका है। अभी गाड़ी को स्टार्ट करके बताते हैं आपको। इस तरह से छोटा छोटा प्रॉब्लम आ जाता है दोस्तों। हमारा भाई लोग काफ़ी परेशान होते हैं। और नई गाड़ी है, काफ़ी अभी नया है और इसमें ज़्यादा चला भी नहीं है। यहाँ पर वापस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर साउंड सुनने में आ रहा होगा, साउंड एकदम परफेक्ट हो गया गाड़ी का। यहाँ पर दिखा दें, अभी और नॉर्मल हो जाएगा। तो इसका क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, यहाँ पर गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। इसका पता क्या चला, यहाँ पर जो हमारा टेंशनर है, ये जो हमारा टाइमिंग चेन टेंशनर है, ये जो है पूरा तरह से डेड हो ख़राब हो गया है। ये परफेक्ट तरह से काम नहीं कर रहा है। तो इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद बताते हैं किस तरह से रिपेयर करना है और एकदम गाड़ी मक्खन हो जाएगा, साउंड एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर ओपन करने के लिए बता दें, ये हमारा जो पाइप लगा हुआ है फिल्टर के अंदर, इसको निकाल दिए। ये हमारा यहाँ पर टेंशनर लगा हुआ है, आपको साथ साथ दिख पा रहा होगा। एक बोल्ट यहाँ पर ओपन हो जाएगा आसानी के साथ, 8 नंबर बोल्ट है। दूसरा बोल्ट जो है अंदर की ओर है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। तो इसको खोलना थोड़ा सा टफ है। इसको ओपन करने के लिए क्या करेंगे, ये हमारा फ्लैंज जो लगा हुआ है, दोनों 8 नंबर बोल्ट पहले ओपन करेंगे और फ्लैंज के थोड़ा सा साइड में करेंगे। उसके बाद जो है हमारा टेंशनर बाहर आ जाएगा। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। तो यहाँ पर देखा दे, फ्लैंज को ओपन कर चुके हैं। ओपन करके थोड़ा साइड में कर दिए। ये बोल्ट हमारा प्रॉपर तरह से दिखने लगा, दिख पा रहा होगा। एक बोल्ट ये साइड में है, एक बोल्ट इधर है। चलिए टेंशनर को जो है खोल के बाहर ले लेते हैं, आगे का आपको बता दें। क्योंकि मैं थोड़ा सा अकेला हूँ दोस्तों, शूट करना थोड़ा सा टफ होता है। चलिए इसको ओपन करके बाहर लेते हैं, आगे का आपको बता दें। तो यहाँ पर देख पा रहा हूँ टेंशनर को बैठा चुके हैं दोस्तों। इसको परफेक्ट तरह टाइट करते हैं। टाइट करने के बाद आपको साउंड सुनाते हैं गाड़ी का परफेक्ट होने के बाद। तो चलिए सारा कुछ लगा लेते हैं। एक टेंशनर को टाइट कर लेते हैं, ये हमारा फ्लैंज है, इसको भी टाइट कर लेते हैं। गाड़ी स्टार्ट करके आपको बताएंगे। तो चलिए सारा कुछ लगा लेते हैं। तो यहाँ पर दिखा दें दोस्तों, इसका जो है प्रॉपर तरह से लगा चुके हैं। यहाँ पर जो फ्लैंज है इसको भी टाइट कर दिए हैं, परफेक्ट तरह से हो चुका है। यहाँ पर परफेक्ट तरह से लगाते हैं सीट, उसके बाद आपको बता दें। तो यहाँ पर दिखा दें, सीट को भी लगा चुके हैं दोस्तों। इस तरह से परफेक्ट तरह से दिखा दें साउंड किस तरह से है। तो यहाँ पर फाइनली बता दें आपको, फाइनली काम हो चुका है। गाड़ी यहाँ पर स्टार्ट करेंगे, इस तरह से चाबी ऑन करेंगे, साउंड सुना है। गाड़ी स्टार्ट है, साउंड आप सुन सकते हैं परफेक्ट हो चुका है, कोई तरह का इशू नहीं। साउंड जो है परफेक्ट हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर गाड़ी को कर दोस्तों इतना है टेक्निकल वीडियो डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
और हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक की वीडियो यही करते हैं।